तो ये ऐसा एक्सीडेंट है जिससे तुम इतने शॉक हो जाओगे, और खासकर ड्राइवर की हालत देख के। अब यहाँ पे ये आ रहा होगा स्पीड में और इस डिवाइडर से ये टकराया सीधा, जहाँ पे इसका फ्रंट टायर गिरा और वहाँ पे उसके जस्ट पीछे का जो एक्सल होता है वहाँ पे टूट के अलग है। ठीक है, अब ये आया होगा यहाँ से स्पीड में घिसता हुआ, ये ऑलमोस्ट आगे तक गया है। जितना भी नीचे आप देख रहे हो डीजल सब फैला हुआ है रोड पे। आप एक्सल देखो किस तरीके से टूट के, ये लास्ट वाला तो अलग है, यहाँ पे जस्ट उसके आगे वाला पूरा ट्विस्ट होके घूम चुका है। यहाँ पर आप अंडर बॉडी देखो क्या कुछ हुआ है यहाँ पे, सोच के देखो ये इम्पैक्ट कितना जोर से होगा। और जस्ट उसके यहाँ पे आप देखते हो नीचे की तरफ, तो ये कुछ यहाँ पे 2 एक्सल और पड़े हैं टूट के बिल्कुल अलग। डिफरेंशियल, ये सारी चीजें आपको दिख रही होंगी। यहाँ पर आप देख सकते हो जो इसका राइट साइड का फ्रंट टायर है वो भी अलग हो गया है। तो 2 तो वो साइड पे मैंने आपको दिखा दिए थे। फ्यूल टैंक पूरा फट के यहाँ पे हो गया, बस मतलब आग लग सकती थी कभी भी। और कैबिन देखो कितना इंटैक्ट है, मतलब वो नीचे की तरफ ट्विस्ट भी हो सकता था बिकॉज इसमें काफी लोड था।